हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल आयुर्वेद्या। तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे तुलसी कफ सिरप के बारे में। जैसे कि हम सभी देख रहे हैं, ठंड का मौसम स्टार्ट हो चुका है और अभी के मौसम में कफ एंड कोल्ड होना बहुत ही कॉमन बात है। तो आप भी इसके लिए अगर एक आयुर्वेदिक मेडिसिन की तलाश कर रहे हैं तो ये मेडिसिन आप यूज़ कर सकते हैं। ये टोटली आयुर्वेदिक फार्मूला पे बेस्ड है और इसमें जितने भी इंग्रेडिएंट हैं वो नेचुरल तरीक़े से हमारे लंग्स के कंजेशन को दूर कर हमारे म्यूकस को थीन कर हमारे बॉडी से बाहर निकालता है। अगर आपको ड्राई कफ की शिकायत है तो इसका यूज़ ना करें, और आपको अगर पहले से कोई भी प्रॉब्लम है तो आप एक बार डॉक्टर से परामर्श ज़रूर लें। थैंक यू।